إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادئ له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم أدعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين معزز حاضرین ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشیں پیاری مائیں اور بہنیں لغت کے اعتبار سے ڈکشنری میں دعا کہتے ہیں کہ کسی چیز کو اپنی طرف مائل کرنا کسی چیز کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہے وہ آواز کے ذریعہ ہو یا کلام کے ذریعہ ہو اور وہ آواز وہ کلام آپ کی طرف سے ہو لغت میں اس کو دعا بولتے ہیں اور شریعت کی اصطلاح میں دعا کی تعریف یوں کی گئی ہے استدعاء العبد ربه عز وجل العناية واستمداده منه المعونة بندہ اپنے رب سے یہ گزارش کرے یہ درخواست کرے یہ التماس کرے کہ میرے رب تو میری طرف متوجہ ہو جا میں تجھ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں میرے رب تو میری طرف مائل ہو جا میں تجھ سے کچھ بولنا چاہتا ہوں وَإِسْتِمْدَادُهُ مِنْهُ الْمَعُونَ میرے رب تو میری طرف متوجہ ہو جا میں کسی مشکل میں ہوں کسی بیماری میں ہوں میں تجھ سے مدد کا طالب ہوں مدد طلب کرنا چاہ رہا ہوں اصطلاح شریعت میں اس کو دعا بولتے ہیں یہ دعا کی تعریف ہے اور دعا کا پاور کیا ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر رواہ الترمذی فی کتاب الدعوات حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی ترمذی شریف کتاب الدعوات کے اندر لائیں راوی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يرد القضاء الا الدعاء تقدیر کو کوئی چیز ٹال نہیں سکتی ہے اللہ کے فیصلے کو کوئی چیز بدل نہیں سکتی ہے
बड़ी से बड़ी शख्सियत हो, अंबिया हो, औलिया हो, सुलहा हो, कोई भी हो, तकदीर को कोई चीज बदल नहीं सकती, अल्लाह के फैसले को कोई चीज चेंज और चैलेंज नहीं कर सकती है, सिवाय एक चीज के, इल्लद्दुआ। दुआ ही एक ऐसी चीज है जिससे तकदीर बदल सकती है, जिससे अल्लाह के फैसले आप बदलवा सकते हैं। कैसे? अल्लाह ताला ने आपकी तकदीर में लिख दिया है कि आप को ये नेमत मिलने वाली है, खजाना मिलने वाला है, वहीं पर ये चीज भी लिख दिया है कि बंदा दुआ करेगा तब मिलेगी इसको ये नेमत। अब जाहिर है आपको खजाना चाहिए, दौलत चाहिए, नेमत चाहिए, तो आपको दुआ करना लाजिम है। दुआ करेंगे तो नेमत मिल जाएगी, दुआ नहीं करेंगे नेमत नहीं मिलने वाली है। लोग खामखा बोलते हैं मैं परेशानियों में मुब्तला है। वला यज़ीदु फिल उम्र इल्ला बिर, अगर आप अपनी तकदीर बदलवाना चाहते हैं, अल्लाह के फैसले को चेंज कराना चाहते हैं, तो दुआ लाजिम है। और दूसरी चीज, अगर आप अपने उम्र में इजाफा चाहते हैं, अपने उम्र की बढ़ोतरी चाहते हैं, 90 साल 100 साल जीना चाहते हैं, तो नेकी कीजिए। वला यज़ीदु फिल उम्र इल्ला बिर, उम्र में, बाज लोग उमर बोलते, उमर नहीं उम्र है। वला यज़ीदु फिल उम्र, उमर वो हजरत उमर हो जाएगा, उम्र होता है। उम्र में इजाफा चाहिए, बढ़ोतरी चाहिए, तो नेकी कीजिए, इससे आपकी उम्र में इजाफा हो जाएगा। 60 साल की जगह पे 80 साल 100 साल जीएंगे। कैसे? अल्लाह ताला ने आपकी तकदीर में लिखा हुआ है कि आपकी उम्र 60 साल है, वहीं पर ये चीज भी लिख दिया है अल्लाह ने कि अगर आप नेकी करेंगे, आप हज करेंगे, आप उमरा करेंगे, आप लोगों की मदद करेंगे, ये फला फला नेकियां हैं अगर आप करेंगे, तो आपकी 60 साल के बजाय 80 साल आपकी उम्र कर दी जाएगी। ये हकीकी तौर पर उम्र में इजाफे का मतलब है। और दूसरा मतलब यह है जो मजाजी तौर पर है कि अल्लाह ताला आपको 60 साल ही की उम्र देगा, लेकिन उस 60 साल के अंदर आप इतने कारनामे और इतनी नेकियां इकट्ठा कर लेंगे कि अगर आपको 100 साल भी मिल जाती तो आप 100 साल के अंदर वो नेकियां, वो कारनामे अंजाम नहीं दे पाते जो आपने 60 साल के अंदर कर लिए। ये हकीकी और मजाजी तौर पर उम्र में इजाफे का मतलब है। लिहाजा अगर तकदीर बदलवानी है, अल्लाह के फैसले को चेंज करवाना है, तो दुआ लाजिम है, उम्र में इजाफा करवानी है, तो बिर नेकी लाजिम है, नेकी कीजिए आप। ये दुआ का पावर है कि तकदीर बदल जाती है दुआ के जरिए से। और एक पावर दुआ का और बयान किया गया है कि नामुमकिन चीज को मुमकिन बना देती है दुआ, इम्पॉसिबल को पॉसिबल बना देती है दुआ। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम बूढ़े हो चुके हैं, उनकी बीवी बूढ़ी हो चुकी है, और साथ ही साथ मर्ज़े उक्र लाहिक है, बाजपन की शिकार है, जवानी का मौसम गुजर चुका है, बूढ़े हो चुके हैं, हड्डियां कमजोर हो चुकी हैं, बच्चा पैदा होने का सवाल ही नहीं। हजरत मरियम जिनकी वो किफालत किया करते थे, एक दिन देखा कि बगैर मौसम के फल आ रहे, फल खा रही हैं, कहने लगे मेरी बच्ची ये फल कहां से आ रहे हैं? वो कहने लगी मिन इंदल्लाह, अल्लाह के पास से आ रहे हैं ये फल, बिना मौसम के, बगैर मौसम के आ रहे हैं फल। फौरन वहीं पर समझ गए, उनके दिल और दिमाग में यह बात घर कर गई कि जो अल्लाह बगैर मौसम के फल दे सकता है, अगरचे मेरी जवानी का मौसम गुजर चुका है, अगरचे मैं बूढ़ा हो चुका हूं, अगरचे मेरी बीवी बूढ़ी हो चुकी है, अगरचे मेरी बीवी बाज बन चुकी है, लेकिन जो बगैर मौसम के फल दे सकता है वो मेरी गोदहरी क्यों नहीं कर सकता है, मुझे बच्चा क्यों नहीं दे सकता है? हुनालिका दुआ ज़करिया, वहीं पर ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की अल्लाह ताला से। एक बात मालूम हुई, जब भी जहां भी अल्लाह की कुदरत के मज़ाहिर देखो, फौरन दुआ करो, वहां दुआ की कबूलियत की जगह होती है, दुआ की कबूलियत का मकाम होता है। एक कुदरत देखी, बगैर मौसम के फल देखा, अल्लाह की करिश्मा साजी देखी, फौरन दुआ की। जहां जब कभी जहां कहीं भी इस तरह के मज़ाहिर देखो आप, फौरन दुआ करो, वो दुआ की कबूलियत की जगह होती है। हुनालिका दुआ ज़करिया, फौरन वहीं पर हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की। क्या दुआ की? रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबतन इन्नका समीउद दुआ, मेरे रब मैं तुझसे इल्तिजा करना चाह रहा हूं,
एक दरखास्त कर रहा हूं, देखो दुआ की तारीफ, एक गुजारिश कर रहा हूं, मेरे रब मेरी हड्डियां कमजोर हो चुकी हैं, मेरी बीवी बाज है वो भी बूढ़ी हो चुकी है, लेकिन तू बगैर मौसम के फल दे सकता है तो मुझे नेक साले औलाद क्यों नहीं दे सकता है। رب هب لي من لدنك ذريه طيبه انك سميع الدعاء। एक अजीब और गरीब चीज देखी, दुआ की, फौरन अल्लाह ने दुआ को कबूल कर लिया। فنادته الملائكه وهو قائم يصلي في المحراب। देख रहे हैं, पहले दुआ की फिर नमाज पढ़ रहे हैं। आज हम लोग क्या करते हैं, पहले नमाज पढ़ते हैं फिर दुआ करते हैं, दुआ कर रहे हैं फिर नमाज पढ़ रहे हैं, मस्जिद के अंदर मेहराब के अंदर नमाज पढ़ रहे हैं। और फरिश्ते ने, फनादतुल मलाइका, फरिश्ते ने आवाज दी, पुकारा, ज़करिया अल्लाह ने तुम्हारी दुआ को कबूल कर लिया है। अन्नल्लाह युबश्शिरुक बियहया, तुमने जो दुआ की है अल्लाह ने एक सुपुत्र, एक नेक साले औलाद की बशारत तुम्हें दी है। ये दुआ की, दुआ का पावर है, दुआ की ताकत है। ये एक नामुमकिन चीज को, एक इम्पॉसिबल चीज को पॉसिबल बना देती है दुआ। आज मुसलमान दुआओं से गाफिल हैं, करते भी हैं तो दुआ के आदाब नहीं मालूम, दुआ की शराइत नहीं मालूम, दुआ कब करनी है ये भी नहीं मालूम, कैसे करनी है ये भी नहीं मालूम, करते जा रहे, करते नहीं, अब कर रहे हैं तो बहुत सारी गड़बड़ियां उसके अंदर है। मुफस्सिर बोलता है, या मन ज़ाक़ अलैहि रिज़्क़ दूनकल मिहराब, अरे वो शख्स जिसका रिस्क तंग हो गया हो, जिसको खाने पीने की तंगी हो, जिसके जिंदगी में परेशानियां ही परेशानियां हो, उसे चाहिए कि वो मेहराब को पकड़ ले, मस्जिद को पकड़ ले, क्योंकि मस्जिद ये दुआ की कबूलियत की जगह होती है। हजरत ज़करिया मस्जिद को पकड़ लिए, एक नामुमकिन चीज को मुमकिन बना दी दुआ को, दुआ ने मस्जिद को पकड़ने के बाद। लिहाजा मस्जिद पकड़िए, मस्जिद को लाजिम पकड़िए। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी दुआ कबूल कर ली, उनको एक बेटे की और नाम भी बता दिया अल्लाह ताला ने, अन्नल्लाह युबश्शिरुक बियहया, कि ज़करिया तुम अपने बेटे का नाम यहया रखो। किसी के यहां अगर बेटा हो तो अपने बेटे का नाम यहया रखिए, अल्लाह की तरफ से नाजिल करता नाम है, अल्लाह का पसंदीदा नाम है यहया। किसी, बहुत ही प्यारा नाम है, किसी के यहां बेटा हो तो अपने बेटे का नाम यहया रखे। बशारत मिल गई बेटे की, अब हैरत में पड़ गए, अन्ना यकूनु ली गुलाम वक़्त बलगनी अल-किब्र, ऐ अल्लाह मैं तो बूढ़ा हो चुका हूं, मेरी बीवी बाज है, उम्राती आखिर, बच्चा कैसे पैदा हो सकता है, अभी दुआ कर रहे थे बच्चा चाहिए, अब अल्लाह ने बशारत दे दी तो हैरत से बोले कि मैं तो बूढ़ा हो चुका हूं, मेरी बीवी कमजोर हो चुकी है, बच्चा कहां से हो सकता है, कैसे हो सकता है। आदमी जब कोई नामुमकिन चीज को मुमकिन बनते हुए देखता है तो हैरत में पड़ जाता है। हजरत ज़करिया हैरत में पड़ गए। ये कुरान करीम की आयत करीमा बता रही है कि नामुमकिन चीज को मुमकिन बना देती है दुआ। ये दूसरा पावर है, एक तो तकदीर बदल देती है, दूसरे नामुमकिन चीज को मुमकिन बना देती है। तीसरे, बास बीमारियां ऐसी होती हैं जो लाइलाज होती हैं। साइंस इतनी तरक्की पर है मगर इसके बावजूद बास बीमारियों का इलाज साइंस के पास भी नहीं है। ऐसी ही खतरनाक किस्म की बीमारी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को लग गई। बहुत इलाज किया, कोई दवा कारगर नहीं हुई, डॉक्टरों की डॉक्टरी फेल हो गई, हकीमों और तबीबों की हिकमतें फ्लॉप हो चुकी हैं। अल्लाह ने फरमाया, व अय्यूब इज़ नादा रब्बहु अन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन, अरे मेरे बंदे अय्यूब को याद करो, उनको एक बीमारी लग गई थी, एक बहुत ही खतरनाक, इतनी खतरनाक बीमारी थी, न सो पा रहे हैं, न बैठ पा रहे हैं, न उठ पा रहे हैं, परेशानी में मुब्तला है, बहुत तकलीफ हो रही है उनको, दुआ कर रहे हैं, मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन, ऐ मेरे पाक परवरदिगार, मैं एक बीमारी में मुब्तला हो गया हूं, मुझे एक बीमारी लग गई है। अब कहना क्या चाहिए कि अल्लाह तू मुझे बीमारी से शिफा दे दे। हम लोग क्या कहते हैं, अल्लाह मैं बीमार हो गया हूं, मुझे तू शिफाए कामिला व आजला अता फरमा। हजरत अय्यूब शिफा नहीं मांग रहे हैं बल्कि अपनी हालत अल्लाह के सामने बयान कर रहे हैं कि अल्लाह मुझे एक बीमारी लग गई है, मैं बहुत परेशान हो गया हूं, व अंत अरहमुर राहिमीन। बीमारी से शिफा नहीं मांग रहे, सिर्फ अपनी हालत बयान कर रहे हैं। यह दुआ का अदब है,
मुफस्सिर बोलता है कि दुआ का इतना शानदार अदब, किससे बेहतरीन अदब का तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता है। ये दुआ का अदब है। अर्रहमुर राहिमीन, अल्लाह की सबसे अजीम सिफत है रहमत, सिफत है रहमत, उसका हवाला दे रहे हैं, रहीम नहीं कह रहे, अर्रहमुर राहिमीन, कि अल्लाह मुझे एक बीमारी लाहिक हो गई है और तू तमाम रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। अंत अहलुन अंतरहम व अय्यूब अहलुन अय्यूरहम, ऐ अल्लाह तू इस लायक है कि तू रहम करे और अय्यूब इस लायक है कि उसके ऊपर रहम किया जाए। ऐ अल्लाह मैं काबिले रहम हूं, मुझे एक बीमारी लाहिक हो गई, ये दुआ का अदब है। आज हमें दुआ करना ही नहीं आता, ऊट पटांग न जाने कैसी कैसी दुआएं करते रहते हैं। मैं काबिले रहम हूं, तू मेरे ऊपर रहम फरमा, तू तमाम रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। आगे अल्लाह ने क्या फरमाया, फस्तजबना लहू, हमने अय्यूब की उस दुआ को कबूल किया और उनकी बीमारी को उनसे दूर कर दिया। तो बड़ी से बड़ी बीमारियां हो, दुआ ये लाइलाज बीमारियों की दवा है दुआ के अंदर। लाइलाज बीमारियों की दवा है दुआ के अंदर। इस दुआ का जरिया बनाओ, इस दुआ को वसीला बनाओ और अपनी तमाम बीमारियों और परेशानियों में इस दुआ को हथियार बनाओ। आज हम बीमार होते हैं सीधे डॉक्टर के पास पहुंचते हैं, पैसा खर्च करते हैं और उसके बावजूद बीमारियां सही नहीं होती। ये दूसरा तीसरा पावर है दुआ का, कि लाइलाज बीमारियों की दवा दुआ के अंदर है, दुआ से बीमारियां ठीक हो जाती हैं। चौथा पावर है दुआ का कि आदमी के ऊपर बड़ी से बड़ी मुश्किल आन पड़े, बड़ी से बड़ी परेशानी में मुब्तला हो जाए, अगर आदमी दुआ करता है तो दुआ उससे उसकी परेशानी से निजात मिल जाती है आदमी को। बड़ी से बड़ी मुश्किलात में आदमी को दुआ के जरिए निजात मिल जाती है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम एक बहुत ही खतरनाक किस्म की मुश्किल में पड़े हुए हैं। वज़न्नून इज़हब मुगाज़िबन फ़ज़न्न अल्लन नक़दिर अलैह, ये अल्लाह का नबी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कौम से नाराज होकर के बस्ती को छोड़ दिया, उन्होंने नाराज होकर कौम वालों से छोड़ दिया और आकर के समंदर में छलांग लगा दी। अल्लाह ने फरमाया मेरी इजाजत के बगैर तुमने कौम को छोड़ दिया है, फदन अल्लन नक़दिर अलैह, तुमने क्या गुमान कर रखा है, तुम क्या सोच रहे थे मैं तुम्हारे ऊपर शिकंजा नहीं कसूंगा, मैं तुम्हें अपनी गिरफ्त में नहीं आऊंगा। अल्लाह ने कहा मैंने उनको ऐसी गिरफ्त में लिया, मछली के मुंह में पहुंचा दिया, मछली के पेट के अंदर पहुंचा दिया है। अल्लाह का एक नबी अल्लाह की एक नाफरमानी की वजह से, एक गुनाह की वजह से कितनी खतरनाक जगह में जाकर पहुंच गए, मछली के पेट में, और इतना गर्म होता है मछली का पेट कि लोहा भी डाल दिया जाए तो लोहा भी पिघल जाए, इतना गर्म होता है मछली का पेट, वहां पहुंच चुके हैं। और अजीबो गरीब बात है, ऑक्सीजन कैसे मिल रहा है वहां पर, ऑक्सीजन के बगैर आदमी जिंदा नहीं रह सकता है, ऑक्सीजन अल्लाह पहुंचा रहा है मछली के पेट के अंदर। सिर्फ सुनो नहीं, इस पर गौर करो कि वो जात अल्लाह की कैसी है जो मछली के पेट के अंदर ऑक्सीजन पहुंचा रही है। तीन तीन तारीखों के अंदर मौजूद है हजरत यूनुस। आज 10 मिनट के लिए लाइट चली जाती है, हम परेशान हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, लाइट नहीं है, गर्मी हो रही है, अंधेरा हो गया, तीन तीन अंधेरों के अंदर हजरत यूनुस मौजूद हैं। एक तो रात का अंधेरा, रात की तारीकी है, समंदर की तारीकी है, मछली के पेट की तारीकी है, तीन तीन तारीखों के अंदर मौजूद है। बताइए इससे बड़ी मुसीबत और परेशानी कोई हो सकती है। अब हजरत यूनुस अपने उस गुनाह पर नादिम में शर्मिंदा हुई, मछली के पेट से दुआ कर रहे हैं, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिन अज़्ज़ालिमीन। मछली की बड़ी से बड़ी मुश्किल है कि उससे बड़ी मुश्किल का आदमी तसव्वुर नहीं कर सकता है कि किसी जानदार चीज के पेट में पहुंच जाए आदमी, वहां से दुआ करे, इससे बड़ी मुश्किल कोई हो सकती है। वहां से दुआ कर रहे हैं, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिन अज़्ज़ालिमीन। अल्लाह ने फरमाया फस्तजबना लहू, मेरे बंदे मेरे नबी ने दुआ की, अपनी गुनाह का जो है एतराफ किया, हमने उनकी दुआ को कबूल किया। वकशफना लहू, और हमने उनकी वनजैनाहु मिनल गम,
और उनको हमने गम जो गम लाहिक था उस गम से हमको उनको निजात दे दी, हमने उन्हें उनके गम से निजात दे दी। और ये खाली यूनुस के लिए नहीं है, ये बड़ी से बड़ी परेशानी सिर्फ यूनुस ही के लिए नहीं है, बल्कि आए मुसलमानों, आए अल्लाह वाले तुम लोग सुनो। वकदालिक अल्लाह फरमा रहा है, वकदालिक नुंजिल मोमिनीन, कयामत तक रहने वाले तमाम मोमिनीन को, तमाम मुसलमानों को इसी तरह हम निजात देते हैं। शर्त है कि दुआ को उसके आदाब और शराइत के साथ दुआ की जाए, अल्लाह से मांगा जाए, अल्लाह से सवाल किया जाए, तो अल्लाह निजात देगा। लेकिन आज दुआ करने का ढंग ही तरीका ही हमें मालूम नहीं है। लोग अल्लाह से न जाने क्यों मांगते हुए शर्माते, अल्लाह से इंसानों से मांगते फिरते। इंसान से एक मरतो मांगो, दो मरतो मांगो, तीन मरतो मांगो, चार मरतो मांगो, दे देता है, पांचवी मरतो मांग के देखो नाराज हो जाता है, गुस्सा हो जाता है आदमी, मुंह फेर लेता है आदमी। लेकिन अल्लाह की जात ऐसी है, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन लम यसअलिल्लाह यगज़ब अलैह, कि जो अल्लाह से नहीं मांगते अल्लाह उन पर गुस्सा करते हैं, नाराज हो जाते हैं अल्लाह। आदमी से चार मरतबा मांग लो, पांचवी मरतबा नाराज हो जाता है। अल्लाह का आलम यह है कि अगर अल्लाह से बंदा नहीं मांगता तो अल्लाह नाराज हो जाता है। यह अल्लाह का कमाल है, यह अल्लाह की कुदरत है। लिहाजा अल्लाह से मांगो, ये महीना मांगने का महीना है, ये महीना दुआओं का महीना है। उठाओ सूरह बकरा, सूरह बकरा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहां रमजानुल मुबारक के फजाइल और मसाइल का तस्किरा किया है, फजाइल और मसाइल के दरमियान यह आयत करीमा अल्लाह ने नाज़िल फरमाई है, वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दअन, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदे जब तुझसे मेरे बारे में पूछें, सवाल करें, मेरे बंदे, कोई भी बंदा हो सकता है, मर्द भी हो सकता है, औरत भी हो सकती है, मालिक भी हो सकता है, नौकर भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, अमीर भी हो सकता है, गरीब भी हो सकता है, मेरे बंदे जब कभी तुझसे मेरे बारे में सवाल करें तो आप उनको बोल दो फैनी करीब, मैं बहुत करीब हूं। कितना करीब हूं यह नहीं बताया, क्यों? मुफस्सिर बोलता है इतना करीब, इसको अल्लाह ताला ने हजफ कर दिया है यह तासुर देने के लिए, यह पैगाम देने के लिए कि मेरे बंदे मैं तुझसे भी करीब हूं और जो तू दुआ कर रहा है उस दुआ से भी करीब हूं, इस वजह से हजफ कर दिया कि मैं कितना करीब हूं। यह है कुरान का फलसफा, इसको फहमे कुरान बोलते हैं। وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، لہذا اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرو، خوب دعائیں کرو، مہینہ دعاؤں کا مہینہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ دعا کی حقیقت کیا ہے، دعا کی حقیقت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الدعاء هو العبادة، دعا ہی عبادت ہے، اللہ رب العالمین کو دعا اتنی پسند ہے کہ دعا کو عین عبادت قرار دیا ہے۔ روزہ میں اگر دعا نہیں ہے روز یہ عبادت بیکار ہے، نماز میں دعا نہیں ہے تو نماز بیکار ہے، نماز سے اگر دعا کو نکال لیا جائے، روزے سے اگر دعا کو نکال لیا جائے، حج سے اگر دعا کو نکال لیا جائے، قربانی سے اگر دعا کو نکال لیا جائے، تمام عبادتیں بیکار ہو کر کے رہ جائیں گی، بے معنی ہو کر کے رہ جائیں گی۔ دعا ہی عبادت ہے، عین عبادت ہے، اللہ کو اتنی پسند ہے دعا، تمام عبادتوں کی روح ہے دعا۔ نوٹ کر لیں آپ، یہ دعا کی حقیقت ہے، تمام عبادتوں کی روح ہے دعا، اتنی اہم چیز ہے دعا۔ مگر آج مسلمان دیکھو دعاؤں سے خالی ہیں، ان کی تمام عبادت ہے۔ سوال یہ ہے کہ تمام عبادتوں کی روح دعا ہے تو پھر دعا کی روح کیا ہے؟ سوال ہوتا ہے، دعا کی روح کیا ہے؟ تمام عبادتوں کی روح دعا تو پھر دعا کی روح کیا ہے؟ یہی چیز آج مسلمانوں کے درمیان نہیں ہے، ساری چیزیں ہیں، دعا کی روح موجود نہیں ہے۔ دعا کی جو روح ہے وہ ہے تضرع۔ کیا ہے تضرع؟ اس کو اردو میں بولتے ہیں گڑ گڑانا،
रोना ये मुसलमानों के यहां मौजूद नहीं है, और ये इतनी अहम चीज है तजर्रो गिड़गिड़ाना कि अल्लाह फरमाता है कि अगर अल्लाह का आजाब आ जाए तो इस तजर्रो से अल्लाह का आजाब टल जाता है। इतनी अहम चीज है गिड़गिड़ाना तजर्रो। अल्लाह ने फरमाया फलौला इज्जाअहुम बासुना तदर्रऊ वलाकिन कसत कुलूबुहुम। अरे अल्लाह का अजाब आ जाने के बावजूद, अल्लाह का अजाब देख लेने के बावजूद इन्होंने तजर्रो क्यों नहीं किया, अल्लाह के हुजूर रोया गिड़गिड़ाया क्यों नहीं? इसका मतलब कि अल्लाह का अजाब आ जाने के बावजूद अगर कोई कौम रोती है गिड़गिड़ाती है तो अल्लाह उस कौम से अजाब को टाल देता है। इतनी अहम चीज है तजर्रो। आज मुसलमान दुआ करते रोते ही नहीं गिड़गिड़ाते ही नहीं, वलाकिन कसत कुलूबुहुम उनके दिल सख्त हो चुके हैं, पत्थर हो चुके हैं। इस दिल को मोम करने की जरूरत है, इस दिल को नरम करने की जरूरत है, तब हमारी दुआओं के अंदर वो तासीर वो असर पैदा होगा, हमारी दुआएं कबूल होंगी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक किप्ती को मार दिया, मर गए वो आदमी। फिरौन के हाई कमान के लोग मूसा का पीछा कर रहे हैं। एक आदमी ने आकर के कहा मूसा फिरौन की पुलिस तुम्हारे तलाश में है, तुमको ढूंढ रही है। मूसा अलैहिस्सलाम मारे डर और खौफ के भाग निकले, मिस्र को छोड़ मदीन की तरफ निकल पड़े। 7-8 दिन का सफर तय करने के बाद 7-8 दिन का सफर पैदल चल रहे, भूखे प्यासे परागंदा बाल कपड़े गंदे पैदल चल रहे। मदीन के करीब पहुंचे तो देखा कि मदीन वाले अपने जानवरों को एक कुएं से पानी पिला रहे, और वहीं एक साइड में दो नौजवान लड़कियां अपनी बकरियों को लेकर के खड़ी हैं। मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में भी मर्द और जन का इख्तलात नहीं होता था, आज मुसलमानों के यहां देखो मर्द और जन का खूब इख्तलात है, हर जगह देखो मर्द और जन का इख्तलात। दुकान में मर्द भी जा रहे हैं औरत भी जा रही है, किसी भी छोटी बड़ी किसी भी दुकान में देखो मर्द और जन का इख्तलात। शोएब अलैहिस्सलाम की लड़कियां अपनी बकरियों को लेकर के खड़ी है, पानी पिलाने का इंतजार कर रही हैं। जब ये मर्द लोग अपने जानवरों को पानी पिला करके चले जाएंगे हमारी बारी आएगी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि वो लड़कियां खड़ी हैं, गए उनसे उनकी बकरियों को लिया और ले जाकर के पानी। एक नेकी का काम किया उन्होंने, उन लड़कियों की बकरियों को पानी पिलाया और पिला करके आकर के एक पेड़ के नीचे बैठ गए, एक पेड़ के नीचे आकर के बैठ गए। इसका मतलब कोई दुआ करने से पहले आदमी को कोई नेकी का काम कर लेना चाहिए। एक नेकी का काम किया, बिर का काम किया उन्होंने और आकर के दरख्त के नीचे बैठ गए। अब दुआ कर रहे हैं, थके हारे ना घर का ठिकाना, ना खाने का, ना पीने का, ना रखने का कोई ठिकाना नहीं है, दुआ कर रहे हैं रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ऐ अल्लाह जो भी खैर तू मेरे लिए नाजिल फरमा मैं उसका फकीर हूं। फकीर आदमी अपने आप को फकीर बना ले, उसकी आवाज फकीर बन जाए, उसका लिबास फकीर बन जाए, उसका दिल फकीर बन जाए, उसकी हालत फकीर हो जाए। अपने आप को ये आजकल के फकीर नहीं, इनकी आवाजों में वो रिक्कत नहीं है, ये बनावटी रिक्कत है, इनके जो जाहिरी जो हालत है ये बनावटी हालत है, हकीकी रिक्कत पैदा करने की जरूरत है। आदमी का दिल फकीर हो जाए, आदमी की जबान आवाज उसकी फकीर हो जाए, आदमी की हालत फकीर हो जाए। दुआ कर रहे हैं, और अंबियाए बनू इसराइल का सबसे मुअज्जज नबी, सबसे जलीलुल कद्र और सबसे जलाली नबी, वो नबी कि अगर समंदर पर असा को मार दे, लाठी को मार दे तो दरिया रास्ता दे दे,
जादूगरों के सामने अपने लाठी को फेंक दे तो अस्ताक बन जाए। इतना पावरफुल और ताकतवर नबी अल्लाह के सामने अपनी फकीरी और अपनी मोहताजगी का, अपनी बेबसी और लाचारी का इजहार कर रहा है। आज हमारे पास चार पैसे आ गए तो मौली साहब ज़कात का पैसा कितना काटते हैं मदरसे के लिए। यह हालत है मुसलमानों की, वाहवाही के चक्कर में जहां देना नाजायज है वहां दे रहे हैं और वाहवाही लूट रहे हैं। इतना जलीलुल कद्र और इतना मुअज्जज़ नबी अल्लाह के सामने फकीरी का लिबास पहने हुए है, दिल भी फकीर और फकीर का लफ्ज भी अदा कर रहे हैं, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, जो भी खैर तू मेरे लिए नाजिल कर दे मैं उसका फकीर हूं, मैं उसका मोहताज हूं। इतना मुअज्जज़ नबी दुआ कर रहा है, अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल की, रहने को घर भी मिल गया, खाने पीने का भी इंतजाम हो गया, बीवी भी मिल गई, एक दुआ के नतीजे में घर का भी ठिकाना मिल गया, खाने पीने का इंतजाम हो गया और बीवी भी, उनकी शादी भी हो गई एक दुआ। ये दुआ इतनी शानदार है, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, याद कर लो इस दुआ को और इफ्तार के वक्त पढ़ो, मैदतुत ताम के ऊपर, दस्तरखान के ऊपर पढ़ो इस दुआ को। आज हमें दुआ करने का ढंग ही नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, आपने फरमाया कि जो शख्स मछली वाले नबी की दुआ पढ़ करके दुआ करता है, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, ये दुआ पहले पढ़ो, इस दुआ को पढ़ने के बाद कोई दुआ करो तो अल्लाह उस दुआ को जरूर कबूल कर लेता है। आज हमारी दुआएं कैसी होती, हम नहीं पढ़ते, नहीं जानते। तो दुआ की तारीफ समझ में आ गई, दुआ की ताकत, दुआ का पावर समझ में आ गया, दुआ की हकीकत क्या है यह भी समझ में आ गया, दुआ की रूह क्या है यह भी समझ में आ गया, दुआ का अदब क्या है। आज दुआ के अदब हमें मालूम नहीं है। सबसे पहले आप अल्लाह की तारीफ करें, अल्लाह की बड़ाई बयान करें कि अल्लाह तू बड़ी इज्जत वाला, बड़ी शान वाला, तमाम सिफाते कमालिया से तू मुत्तसिफ है, तमाम उयूबो नकाइस से तू पाक है, अय अल्लाह तू गाफिरु ज़म्ब है, तू काबिलु तौबा है, तू अहद है, तू समद है, तू रब्बुल आलमीन है, तू मालिक यौमिद्दीन है, तू ज़ुल अर्शिल मजीद है, तू फ़आलुल लिमा युरीद है। अल्लाह की तारीफ बयान करें, अल्लाह को तारीफ बहुत पसंद है और हम अल्लाह के बंदे, अल्लाह के बंदों को भी तारीफ पसंद होती है। बाज लोग कहते हैं तारीफ नहीं करना चाहिए, पूरी बात नहीं मालूम रहते तो ऐसे ही नहीं बोल देना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसी तारीफ जिसमें मुबालगा आ रही हो वो तारीफ ना पसंद और नाजायज है, लेकिन वो तारीफ जिससे हौसला अफजाई हो, जिससे काम करने वाले की हिम्मत को बढ़ाना मकसूद हो, वो तारीफ बिना शुबहा किसी कीलो काल के जायज है, जायज ही नहीं बल्कि ममदूह है, मुस्तहब करना चाहिए। ताकि बच्चा पास हो जाता, अच्छे नंबर लेके आ जाता तो क्या बोलते, माशाल्लाह शाबाश बेटा, मेरा बेटा इतना नंबर लेकर के आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे बदर के अंदर, ग़ज़वे उहुद के अंदर सहाबे किराम की तारीफ फरमाया करते थे, लो शिजात व बहादुरी के उनके कारनामे बयान करते थे, खासतौर से हस्सान इब्ने साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तारीफ आपने की, मिंबर पर आपने खड़ा कर दिया और उनके हौसला पर तारीफ। मन लम यश्कुरिन्नास लम यश्कुरिल्लाह, जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो अल्लाह का शुक्रिया अदा नहीं कर सकता। लेकिन आता जाता नहीं है, बोल देते हैं ऐसे ही तारीफ नहीं, वो तारीफ जिसमें मुबालगा आ रही हो, वो तारीफ जिसके अंदर इफ़रात और तफ़रीत हो, वो तारीफ नाजायज है। जिससे आदमी के बिगड़ने, जिससे आदमी के गुमराह होने का खतरा हो, वो तारीफ नाजायज है। लेकिन अगर आदमी की हौसला अफजाई मुमकिन हो तो बिना शुबा वो तारीफ जायज है। तो सबसे पहले अल्लाह की तारीफ बयान की जाए, उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद भेजा जाए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद पूरा पढ़ा जाए। उसके बाद आप अपनी कोई मुराद, कोई दुआ, कोई हाजत, कोई परेशानी अल्लाह से के सामने पेश करें, अल्लाह से मांगे, अल्लाह मैं बीमार हो गया हूँ, मुझे परेशानी है, मुझे ये है, मुझे फला है, फिर मांगे, ये है दुआ का अदब। और इसके साथ साथ इखलास लिल्लाहियत का होना, हलाल रिज्क का होना, हलाल कपड़े का होना, ये तमाम चीज़ें सब उसके शराइत में से दाखिल है। आज हमारी दुआएं कैसी, आज हम एक तो दुआ नहीं करते, अब दुआ करते हैं,
तो कहीं ना कहीं खाने में हराम की आमेजिश होती है, कपड़ों में हराम की आमेजिश होती है, तो दुआ का कहीं अदब नहीं है, तो कहीं दुआ की शर्त नहीं पाई जा रही है, तो कहीं दुआ का अदब नहीं पाया जा रहा है। दुआएं कैसे कबूल होंगी, दुआएं कैसे मुस्तजाब होगी, हमारी दुआएं अल्लाह कैसे कबूल करेगा। जरूरत इस बात की है कि दुआ को उसके तमाम आदाब और शराइत के साथ दुआ की जाए, अल्लाह से मांगा जाए। यकीनन अल्लाह ताला दुआओं को कबूल करने वाला और दुआओं को कबूल करने वाला है। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तो ज़्यादा से ज़्यादा कसरत के साथ दुआ करने की तौफीक अता फरमाए। ऐ अल्लाह, ये रमज़ानुल मुबारक का महीना हमारी बख्शिश और मगफरत का ज़रिया बना। ऐ अल्लाह, हम सर से पैर तक गुनाहों में डूबे हुए हैं। ऐ अल्लाह, तेरी रहमत तेरा फजल बहुत वसी है, तो अपने रहमत अपने फजल से हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह, हम तेरे दर के सामने सर झुकाते हैं, दुनिया के और बहुत सारे लोग तेरे दर को छोड़कर, तेरे आस्ताने को छोड़कर अपना जबीने न्याज झुकाते हैं, हम करते हैं। अल्लाह, हम तेरे सामने तेरे दरबार में अपने पेशानी को झुकाते हैं। अल्लाह, हमारे लिए तेरे अलावा कोई और नहीं है, तू ही हमारा कारसाज है, तेरी तौहीद का हम दम भरते हैं। अल्लाह, तू हमें इस माह मुबारक को हमारी गर्दनों को आजाद फरमा, जहन्नम से आजाद फरमा दे। ऐ अल्लाह, तू हमारे गुनाहों को बख्श दे। ऐ अल्लाह, तू हमें हमारे लिए आम माफी का ऐलान कर दे। ऐ अल्लाह, हमारे वो वालिदैन जो गुजर चुके हैं, तेरी रहमत को जा चुके हैं, ऐ अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे वो तमाम मुसल्ली जो यहाँ आकर के हमारे साथ कंधे से कंधा मिला करके, घुटने से घुटना मिला करके हमारे साथ नमाज पढ़ते थे, ऐ अल्लाह उन तमाम मुसल्लियों को अपने जवार रहमत में कर ले, अपने रहमत की चादर उनके ऊपर बिछा दे। अल्लाह, उनके कब्र को जन्नत के नूर से भर दे। ऐ अल्लाह, जिन्होंने इस मस्जिद को तामीर किया है, उनमें से जो लोग गुजर चुके हैं, ऐ अल्लाह तू उन्हें जन्नत के आला मकाम पर पाई फरमा। और अल्लाह, जो लोग जिंदा हैं और हुस्ने नीयत और इखलास के साथ तेरे इस घर की खिदमत कर रहे हैं, ऐ अल्लाह तू उन्हें लंबी उम्र अता फरमा। ऐ अल्लाह, तू उन्हें जज़ाए खैर अता फरमा। ऐ अल्लाह, तू उन्हें बेहतर से बेहतर काम करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जिन्होंने इस मस्जिद को आबाद किया हुआ है, हमारे वो तमाम मुसल्लीन, हमारे वो तमाम बुजुर्ग जो इस मस्जिद को आबाद कर रहे हैं, ऐ अल्लाह उनकी जिंदगी को शाद व आबाद रख। ऐ अल्लाह, उनकी हर जायज मुराद को पूरी फरमा। ऐ अल्लाह, उनकी हर परेशानियों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह, उनकी हर बीमारियों को दूर फरमा। اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين اللهم انصر عبادك الموحدين اللهم انصر عبادك الموحدين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك يسرا ليس بعده عسر اللهم انا نسالك يسرا ليس بعده عسر وغنى ليس بعده فقر وامنا ليس بعده خوف اللهم انا نسالك سعاده ليس بعدها شقاء ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم ایک آخری بات ایک آخری گزارش میں آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں कि अगले खुतबे जुमा में शायद मेरी आपसे मुलाकात न हो सके। मैं एक डेढ़ महीने के लिए गांव जा रहा हूं, इसलिए अगर मेरी ज़ात से, मेरे ज़बानों बयान से, मेरी खुतबे और दुरूस से अगर किसी शख्स को ज़र्रा बराबर कोई भी तकलीफ़ पहुंची है, तो आज मैं हाजिर हूं, मेरी पीठ हाजिर है, वो इस दुनिया में या तो मुझे माफ़ फरमा दे या फिर आकर के मुझसे बदला ले ले। कल क़यामत के दिन अल्लाह के सामने मेरा गिरबान पकड़ने की कोशिश नहीं करना। मैं हाजिर हूँ, किसी के पास कोई, मेरे पास किसी की कोई अमानत है, कोई पैसा है, कोई भी चीज़ है, आज मैं हाजिर हूँ, आ करके मुझसे बदला ले ले। कल क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में, अल्लाह के सामने मेरा गिरबान पकड़ने की कोशिश ना करे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए, तमाम लोगों को शादो आबाद रखे और ऐसे ही सेहत व आफियत के साथ मैं दोबारा मिलाने की तौफीक अता फरमाए। अकूलु लकुम मा तस्मऊन वअस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वअस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।